जो अपनी वीरता से अपने राजा को विजयी बनाए। जयदेव। जन्मभूमि के सपूत बोलते चले, सारी बेड़ियों को खोलते चले, जय हे जय हे जय हे जय हे। मुझे पूरा भरोसा था तू जरूर वापस आएगा। इस जमीन पे दुश्मनों के पैर हैं जमे, एक एक पैर को उठाने चल दिए। पैर तो क्या, पैरों के निशान भी ना रहे, दुश्मनों का हर निशान मिटाने चल दिए। ऊंटों पे ये नारा लेके डोलते चले, जम्बू की रक्षा करने हेतु। एक एक बात का हिसाब मांगने चल पड़े, सवालों के जवाब मांगने। राह की मुश्किलों से खेलते चले, पर्वतों को भी परे ढकेलते चले। शब्द शब्द को जुबान खोलते चले, स्वर्ग से कहीं हसीन है। इसकी एक एक बात बेहतरीन है। हो गया है मान जो दिलाने चल दिए, इसकी वो ही शान फिर बनाने चल दिए। सांस में बंधी हवा को खोलते चले। साथियों, मेरे अपनों, मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि डरो मत, उनकी सेना बड़ी है, डर तो लगेगा ही, पर याद रखो उनमें वो दर्द नहीं है जो गुलामी के बाद आता है, उनमें वो हौसला नहीं है जो सालों के दर्द के बाद आता है, उनमें वो ताकत नहीं है जो सालों के हौसले के बाद आती है। उनकी सेना हमसे बड़ी है पर ताकतवर नहीं। डरने का वक्त तो उनका है। शक्ति नगर की जय। जाता तो बेचारा मर जाता धोखे से।
मारे जाएंगे। जब राज हम जैसे राजकुमार करते हैं तो अपनी जान ये लोग क्यों दें? साबित करो कि तुम राज करने लायक हो। अब होगा महादंगा। शक्तिनगर फिर हार जाएगा, फिर लोग गुलाम बन जाएंगे। उठो उठो, नहीं तो शक्तिनगर के योद्धाओं का बलिदान व्यर्थ चला जाएगा। उठो उठो मेरे दोस्त, तुम्हें उठना ही होगा।
So finally, everything became all right. जंबो की खोज उसके देश की हार के साथ शुरू हुई और उसके देश के जीत के साथ खत्म हो गई। शक्तिनगर आजाद हो गया, खुशियां वापस से लौट आईं।